नमस्कार दोस्तों, अगर आप कभी गाड़ी मोड़ लें और आपके एक्सल से गाड़ी के कट कट की आवाज़ आए तो इसका मतलब जो गाड़ी का जो एक्सल का सीवी जॉइंट्स होते हैं वो वॉर्न आउट हो चुके हैं या उनकी ग्रीस ख़त्म हो चुकी है। तो आज का जो टॉपिक होगा ना, इसी पे बात करेंगे कि कैसे आप पता करें कि आपकी गाड़ी के एक्सल में फॉल्ट है, एक्सल में प्रॉब्लम है और आपको उसमें ग्रीसिंग करनी है या फिर वो ग्रीसिंग करने लायक ही नहीं रहा या उसको चेंज करना है या फिर उसको आप रिपेयर कर सकते हैं। देखिए, रिपेयर हो सकता है, मैं वीडियो में आगे बताऊँगा। तो आज का जो वीडियो होगा ना, इसी टॉपिक पर रहेगा। अगर आपके में भी गाड़ी में भी सेम प्रॉब्लम आ रही है, आपको भी गाड़ी मोड़ लें या फिर गाड़ी में स्टीयरिंग को एक तरफ को टर्न करने पे, मतलब नॉर्मल मोड़ों पे नहीं, ज़्यादा जो पहाड़ों में बोलते हैं इनको, ये आपके हेयर पिन बैंड टाइप के होते हैं जो बिल्कुल डीप मोड़ होते हैं, उन पर इस तरीके की आवाज़ गाड़ी से आ रही है तो ये वाला जो आज का टॉपिक है ना, ये आपके काम में आ सकता है। ठीक है, सबसे पहले बात कर लेते हैं इन एक्सल्स के बारे में। देखिए, इनको सीवी एक्सल बोला जाता है। सीवी एक्सल मतलब कांस्टेंट वेलोसिटी, जिनका काम होता है जो टॉर्क होता है ना उसके गाड़ी के टायरों तक पहुंचाना। और इसका एक एडवांटेज ये होता है, मतलब इस तरीके के जो कांस्टेंट वेलोसिटी सीवी जॉइंट्स होते हैं, इनमें क्या होता है, सिंपल शब्दों में बताता हूँ इनका काम क्या होता है। देखिए, मैं आपको एग्जांपल देकर बता रहा हूँ। देखिए, कार में ना आगे जो फ्रंट व्हील ड्राइव कार्स होती हैं उनमें इंडिपेंडेंट सस्पेंशन होते हैं, अलग अलग। तो ऐसे में देखिए, गाड़ी अगर अलग अलग टाइप मतलब गड्ढों में जा रही है, एक टायर आपका अलग तरीके के गड्ढे में जा रहा है, एक तरफ अलग गड्ढों में जा रहा है, तो उस वक्त पे टायर में अलग अलग तरीके के एंगल बनी, एक टायर आपका अलग पोजीशन पे होगा, एक टायर आपका अलग पोजीशन पे होगा। तो सेम चीज़ दूसरी तरफ, अगर एक तरफ को हम स्टीयरिंग को अपना मोड़ लें तो क्या बोलते हैं, वो इस तरफ को जाएगा तो दूसरा इस तरफ को जाएगा। तो ऐसे में जो सीवी जॉइंट्स होता है ना, तो इनका मेन फंक्शन यही होता है कि गाड़ी आपकी चलती भी रहे, टॉर्क तक जो टायरों तक पहुंचता भी रहे और साथ ही वो काम भी अपना स्मूथली होता रहे। तो इसी के लिए उसके अंदर जो बॉल्स होती है ना, वो इस तरीके से काम करती है। लेकिन क्या होता है, टाइम के साथ साथ उनमें भी बीच में फ्रिक्शन के लिए को कम करने के लिए, यानी कि घर्षण को कम करने के लिए ग्रीस का यूज़ किया जाता है। वो ग्रीस नॉर्मल ग्रीस होता नहीं है, वो सिंथेटिक ग्रीस होता है, मतलब हाई टेम्परेचर ग्रीस होता है, जो इसी के बूट के लिए ही बना होता है। बूट मतलब बाहर से जो रबर होता है उसके अंदर ग्रीस होता है, ठीक है, जो फ्रिक्शन से बचाता है, इस वजह से वो आवाज़ नहीं आती। अब कभी आपके में जैसे अगर आवाज़ आने लग जाए एक्सल से, तो उसका एक रीज़न हो सकता है कि आपके जो गाड़ी के एक्सल हैं उसके अंदर से जो ग्रीस है ना वो ख़त्म हो गया है, या फिर जो उसके अंदर जो बॉल्स होती हैं वो घिस गई। देखिए, बॉल तभी घिसेंगी जब ग्रीस खत्म होगा। और ग्रीस कैसे ख़त्म होता है, ये मैं 3-4 एग्जाम्पल्स आपको दे रहा हूँ। ठीक है, पहली चीज़ है बूट का ख़राब होना। देखिए, बूट बहुत हार्ड होता है, बहुत मजबूत होता है, उसे किसी भी पोजीशन पे काम करना होता है। देखिए, गाड़ी अगर चल रही, स्टीयरिंग इधर उधर मुड़ रहा, तो बूट पे बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है, ठीक है, और साथ ही उसको उतना सारा जो ग्रीस होता है वो, और साथ ही जो हीट होती है उतनी इंजन की उस पर हीट आती है, साथ ही लगातार काम कर रही होती है, तो उस हीट को भी उसको एब्जॉर्ब करना होता है। ये सब कुछ मतलब सारा ना जिम्मेदारी बूट की होती है, तो उस पर इतना ज़्यादा प्रेशर होता है, लेकिन फिर भी इतना मजबूत होता है कि वो सब झेल लेता है। ठीक है, लेकिन क्या होता है, देखिए, टाइम के साथ साथ चीज़ें तो कमज़ोर पड़ती हैं, तो वही चीज़ बूट के साथ भी हो सकती है। या कभी गलती से अगर एक्सल का काम, गाड़ी में अगर कोई काम हो रहा हो, एक्सल निकाला हो, वहाँ पर बूट इधर उधर हो गया, अपनी जगह से मिसप्लेस हो गया, जहाँ पर उसके पिन पॉइंट्स होते हैं, जहाँ पर क्लिप से होल्ड किया होता है, तो भी बूट लीक कर सकता है। मेनली क्या होता है, बूट अगर क्रैक हो जाए और उसके अंदर जो ग्रीस होती है, एक्सल की जो ग्रीस होती है वो बाहर निकल जाए, तो जो अंदर बॉल्स होती है ना सीवी जॉइंट्स की, एक्सल का जो सीवी जॉइंट होता है उसकी जो बॉल्स होती हैं वो ग्रीस के बिना चलेंगी तो कट कट करके आवाज़ करने लगेंगे। और धीरे धीरे क्या होगा, तो उनमें बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन होगा, बिना ग्रीस के चलेंगे तो और ज़्यादा आवाज़ करेगा, धीरे धीरे वो ख़राब ही हो जाएगा। लीजिए, अगर आपकी गाड़ी में भी सेम प्रॉब्लम है तो क्या इसके पॉसिबल रीजंस हो सकते हैं। तो एक चीज़ तो हो सकती है, जो आपकी गाड़ी का जो एक्सल का बूट है ना वो लीकेज हो या वो कहीं से फट गया हो। ये चीज़ आप कैसे चेक कर सकते हैं, अगर मान लीजिए अगर टायर की साइड से फटे तो टायर में आपको जो ग्रीस होगा ना उसके निशान दिखने लग जाएंगे। अगर मान लीजिए आपको आपकी गाड़ी के टायर पे इस तरीके के काले रंग के मतलब ग्रीस के कहीं से निशान दिख रहे हैं और आपके टायर में कोई लीकेज नहीं है, ऑब्वियस सी बात है टायर से तो कोई ग्रीस का लीकेज होगा नहीं, तो वो सीवी जॉइंट का ही हो सकता है। ठीक है, बूट का ही, मतलब सीवी जॉइंट नहीं, एक्सल के बूट का जो फटना होता है वहाँ से हो सकता है। अगर आपको डिफरेंशियल की साइड दिखे, मतलब इंजन की साइड से दिखे, अगर वहाँ आपको लीकेज दिखे किसी तरीके का, तो दो तरीके के यहाँ पर लीकेज हो सकता है, आप इसमें भी देख पा रहे होंगे। तो एक लीकेज हो सकता है अगर ज़्यादा आपको ऑयल गिरता हुआ दिखे, ठीक है, तो वो हो सकता है कि जो एक्सल सील है, जहाँ पर एक्सल कनेक्ट होता है इंजन के साथ, वहाँ पर वो एक्सल सील लीक हो गई है और जो गाड़ी का गियर ऑयल है वो निकल रहा है। ठीक है, एक चीज़ तो ये हो सकती है जो मेनली होती है। एक्सल सील भी लीक हो सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है, रबर पार्ट्स हैं, हो जाते हैं, ठीक है। और दूसरी चीज़ है, अगर वहाँ पर बूट लीकेज हो गया, मतलब बूट फट गया
वहाँ से भी ग्रीस निकल के, क्योंकि बहुत ज़्यादा देखिए जब गाड़ी चलती है तो इतनी ज़्यादा तेज़ एक्सेल घूमते हैं तो उस ग्रीस को अगर बूट से लीकेज हो ना तो ग्रीस बहुत तेज़ अमाउंट में बाहर आता है तो सब वहाँ पर फैल जाता है, ठीक है। तो वो आपको वहाँ पर दिखेगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अगर गाड़ी से कभी कट कट की आवाज़ आपके आए स्टीयरिंग मोड पर गाड़ी चलाने पर, तो यहाँ पर आप ज़रूर ध्यान दीजिए कि आपकी जो गाड़ी से कहीं CV जॉइंट से लीकेज तो नहीं हो रहा है, ठीक है। तो वहाँ पर तो एक्सेल आपका ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। अब बात कर लेते हैं कि ऐसी सिचुएशन कभी आपके साथ आए तो उसमें आपको इनको चेंज करना चाहिए, रिप्लेस करना चाहिए, रिपेयर करना चाहिए, क्या करना चाहिए, ठीक है। कि अगर आपका कभी एक्सेल डैमेज हो जाता है तो कम्प्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या करना चाहते हैं, क्योंकि एक्सेल रिपेयर भी हो जाता है, एक्सेल रिप्लेस भी हो जाता है और कंप्लीट। और साथ ही अगर आपको लगता है, आप इंश्योर हैं, आपको नॉलेज है, आइडिया है और आप बिल्कुल कंफर्म है कि आपका जो CV जॉइंट है वो ख़राब नहीं हुआ, उसके अंदर की बॉल इंटैक्ट है, बॉल बिल्कुल जो अंदर के जितने भी इनर पार्ट्स हैं उसके सारे अच्छी कंडीशन में है, और आपको सिर्फ उसमें और आपको टाइम रहते पता चल गया कि आपका जो बूट है वो लीकेज है, वहाँ से ग्रीस आउट हो गया, तो आप उसमें इंडिविजुअली सेपरेटली ग्रीस भी फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपको अभी 3 ही चीज़ें बताता हूँ कि आप क्या क्या कर सकते हैं। पहली चीज़ होती है जो बेस्ट ऑप्शन है, सेफ साइड में है, बेस्ट है, आपके पास बजट है तो आप एक्सेल को रिप्लेस कर दीजिए, झंझट ख़त्म। दूसरी चीज़ आती है, अगर नहीं है, कम बजट है, तो आप जो एक्सेल का जो ये CV जॉइंट्स होते हैं ना दोनों साइड के, ये आप रिप्लेस कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। इसके लिए क्या चाहिए होता है, मेन चाहिए होता है जिससे आप करवा रहे हैं, एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। इनके साथ असावधानी नहीं बरतनी चाहिए बिल्कुल, क्योंकि ये तो पूरी गाड़ी को चला रहे हैं ना, ठीक है। तो इनके लिए उस पर बेंच वाइज होनी चाहिए, मतलब वो तो नॉर्मली करने वाले होते ही हैं, लोग कर भी देते हैं, मैकेनिक, डिपेंड करता है आपके मिलता है या नहीं मिलता है। आप खुद भी करना चाहें तो देखिए, मैं तो सजेस्ट नहीं करूँगा इस चीज़ को DIY करना, क्योंकि ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड सी चीज़ें होती हैं, ठीक है। इन पर बिना एक्सपीरियंस के मत कीजिएगा। वैसे जो लोग करते हैं उनके लिए ईजी है, लेकिन आप मत कीजिएगा, ठीक है। कोई अच्छे मैकेनिक से अगर आपको मिलता है तो ये रिपेयर किट आप रिपेयर किट के साथ आप जा सकते हैं, ठीक है। और तीसरी चीज़ आती है, अगर टाइम रहता है आपको पता चल जाए कि आपकी गाड़ी का बूट लीकेज है, ठीक है, और वहाँ से जो ग्रीस है आउट हो गया, तो आप क्या कर सकते हैं, आपको इस तरीके की पिन्स भी मिल जाएंगी, लॉक पिन होती है, जो क्लिप्स होती है ना बूट को होल्ड करती हैं, ओरिजिनल जेन्युइन, जो मेरे हाथ में आप देख पा रहे जेन्युइन है, ठीक है। तो ये भी आपको मिल जाएंगी, और साथ ही जो बूट होते हैं बूट भी आपको मिल जाएंगे। और एक चीज़ और होती है, ये बूट को आप अगर बूट आपका फट जाए ना तो इस तरीके से बिना इसको निकाले एक्सेल को इधर उधर, मतलब एक्सेल को खोले बिना, ठीक है, ये चीज़ नहीं हो सकती, क्योंकि एक तरीके के बूट आते हैं कि उनको आप बाद में चिपका सकते हैं बिना एक्सेल को डिसमेंटल किए। तो वो मुझे नहीं लगता कि यहाँ मिलते भी होंगे कहीं, वो बाहर देशों में मिलते होंगे, यहाँ तो नहीं मिलते, लेकिन यहाँ लोकली जो मिलते हैं वो नॉर्मल बूट्स मिलते हैं। उनके लिए जो एक्सेल होता है उसको पूरा डिसमेंटल करना पड़ता है, उसके लिए फिर आपको मैकेनिक की ज़रूरत पड़ेगी। ये चीज़ DIY नहीं हो सकती है। लेकिन हाँ, अगर आपको लगता है कि कभी गलती से एक्सेल निकालने पर एक्सेल का जो बूट है वो एक तरफ हो गया और उसमें से ग्रीस लीकेज हो गया, बाकी आप इंश्योर हैं कि आपके जो एक्सेल है उसकी कंडीशन बहुत ज़्यादा अच्छी है, सिर्फ आपको उसमें ग्रीस रिफ़िल करना है, तो आप क्या कर सकते हैं, बिना निकाले इस तरीके से ग्रीस ले सकते हैं। आपको एक्सेल ग्रीस मिल जाएगा। ध्यान यही रखना है, सादा ग्रीस नहीं भरना है। जैसे मैं आपको हमेशा कहता हूँ, अलग अलग चीज़ों के लिए अलग अलग ग्रीस का ही यूज़ करना है, ठीक है। आपको नॉलेज नहीं है कोई बात नहीं, बट स्टिल कभी भी एक्सेल में सादा ग्रीस मत भरिएगा। मैंने कुछ वीडियोस में देखा है लोग सिंपल ग्रीस उसमें डाल देते हैं, वो नहीं डालना चाहिए। इसके लिए अलग ग्रीस आता है, ठीक है, एक्सेल का ग्रीस, क्योंकि वो हाई टेम्परेचर में काम करने वाला होता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, एक तरफ से उसमें ग्रीस डाल देना, दूसरी तरफ से जो क्लिप्स आती हैं मेटल की वो लगा लेनी। देखिए, मेटल क्लिप्स मिलना मुश्किल हो जाता है, मार्केट में तो नहीं मिलती हैं, ऑनलाइन ही मिल जाती हैं। अगर मार्केट में मिल जाती है आपकी बहुत अच्छी बात है, ठीक है। ये तो जेन्युइन पार्ट्स इसके मिल जाते हैं, ठीक है, तो वो मिल जाते हैं, सही है। उसमें जो छोटी वाली जो क्लिप लगती है ना वो आसानी से लग जाती है, लेकिन जो बड़ी वाली होती है ना उसको लगाना थोड़ा टफ पड़ जाता है बिना एक्सेल को बाहर निकाले। तो अगर आपके पास टूल है, किस बड़ा सा प्लायर चाहिए उसके लिए, कुछ अलग टाइप का जो वो वाले प्लायर नहीं आते जिनसे बर्तनों को भी पकड़ते हैं, अगर वाला है तो उससे तो बेस्ट तरीके से वो फिट हो जाती है, ठीक है। तो ये इस तरीके से भी फिट हो जाएगा, बट वही है कि आप ध्यान दें इस एक्सेल पे, जो मैंने आपको समझाया। तो मैं इस चीज़ को दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ एक बार, ठीक है। एक्सेल को आप रिपेयर भी कर सकते हैं, ठीक है, रिपेयर भी हो जाता है, किट्स मिल जाती है, और उसमें ग्रीस रिफिलिंग भी हो सकती है। लेकिन ग्रीस रिफिलिंग तभी कीजिएगा जब आप इंश्योर हों कि उसकी हाउसिंग के अंदर जो उसकी बॉल्स हैं और जो बाकी पार्ट्स हैं वो बिल्कुल अच्छी कंडीशन में हैं, वो वॉर्न आउट नहीं हुए हैं, बिना ग्रीस के लंबे टाइम तक ना चले होने चाहिए। अगर कभी मान लीजिए आपकी नज़र पड़ गई, आपने जैसे आज काम करा, आपकी नज़र पड़ गई, ठीक है, कि आपकी जो बूट है अब
अपनी जगह से हट गया तो एज इट इज़ मतलब उसी टाइम जल्दी से नज़र पड़े में ही काम कर लिया तो कर लिया। अदरवाइज वो कुछ चल गया ना सूखा सूखा अंदर की बॉल्स तो वो आउट हो जाती हैं, तो उनको आप रिपेयर ही कर लीजिए नई रिपेयर किट के साथ। तो पुरानी में ग्रीस रिफ़िल मत कीजिए। तो यही कुछ मेरे को आपके साथ आज की वीडियो में शेयर करना था। होप आपके काम में आया होगा। काम में आया तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, कुछ इससे रिलेटेड कुछ भी हो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा आपके जवाब देने की। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे किसी टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।